फ्रेंड्स, यह हमारे पास एक ग्राइंडर मशीन है जो कि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है और कई बार यह ग्राइंडर मशीन चलाने पर अटक भी रही है। देखिए, मैनुअली जब हम इसे हाथ से रोटेट कर रहे हैं तब आप इसका साउंड सुन सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अटक रही है, इसका गियर काफ़ी ज़्यादा अटक रहा है। देखिए दोस्तों, हम इसका साउंड सुन सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा यह आवाज़ कर रही है। अभी हम इसे सीरीज़ बल्ब के ज़रिए चेक कर लेते हैं। देखिए, सीरीज़ बल्ब में लगाया है, देखिए ऑन ऑफ परफेक्टली हो रही है। यदि ये ऑन ऑफ हो रही है दैट मीन्स कि वाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि ऑन ऑफ नहीं होती तो वाइंडिंग का प्रॉब्लम होता। अभी हम पैरेलल में से चलाकर देख रहे हैं, तो पैरेलली चलाने पर देखिए अभी यह अटक गई है। देखिए, अंदर से मोटर उसकी रोटेट कर रही है बट बाहर ये फिज़िकली रोटेट नहीं कर रही, नहीं घूम रही है। देखिए, इसे ऑन ऑफ किया, देखिए अभी हल्का हल्का घूम रहा है। तो कई बार क्या होता है, यह अटक जाता है और जब चलता है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है। तो इस तरह से यदि आपके भी ग्राइंडर में प्रॉब्लम आ रही है तो किस तरह रिपेयर किया जाएगा समझ लेते हैं। सबसे पहले देखिए, इसका फ्रंट पैनल को हमें ओपन कर लेना है। यहाँ पर 4 स्क्रू दिए जाते हैं, चारों स्क्रू को यहाँ खोल लिया है। अंदर की तरफ से यह गियर दिया जाता है। देखिए, इसका जो गियर है कई जगह से इसके दांते कट गए हैं। देखिए, दांते कटने के कारण ये साउंड कर रही है। अभी हम अंदर से भी देख लेते हैं। यहाँ पर कार्बन ब्रश होल्डर होता है, तो एक स्क्रू को हमने ओपन किया है। यहाँ पर अंदर से कार्बन ब्रश को हमें निकाल लेना है। देखिए, कार्बन ब्रश का एक होल्डर होता है और एक लॉक होता है, इसे आप केयरफुली निकालिए, लॉक ने टूटना नहीं चाहिए। देखिए, इस तरफ से भी हमने कार्बन ब्रश को निकाल लेना है। पहले कनेक्टर को निकाला है, अभी यहाँ से कार्बन ब्रश को भी रिमूव कर लेना है। तो कार्बन ब्रश हमारा निकल चुका है। पहले कार्बन ब्रश को फिजिकली हम चेक कर लेते हैं। देखिए, कार्बन ब्रश में कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए, कार्बन ब्रश एकदम ओके है। अब आगे से जो 4 स्क्रू दिए जाते हैं उन 4 स्क्रू को हमें खोलना होगा। इसके अंदर भी एक गियर दिया जाता है और एक बैरिंग होता है। यदि गियर और बैरिंग में प्रॉब्लम होगी तो भी आपकी मशीन आवाज़ करेगी। देखिए, ये इसका एक गियर होता है। सबसे पहले हमें इसे बाहर कर लेना है। देखिए, इस तरह से आर्मेचर हमारा बाहर आ चुका है। देखिए, आर्मेचर बाहर है। इसका यह गियर, देखिए गियर के जो दांते हैं वो कट गए हैं, प्लस बैरिंग में भी प्ले नज़र आ रही है। तो इसे हम पहले निकाल कर देखते हैं। गियर तो डेफिनेटली 100% कट चुका है, जिसके चलते हमारी मशीन आवाज़ भी कर रही थी। बैरिंग को हम निकाल कर फिज़िकली चेक कर लेते हैं। यहाँ पर 10 के पानी की सहायता से इसे हमने खोल लिया है। देखिए, इसके दांते कट जाने के कारण गियर तो डैमेज हो चुका है, बैरिंग भी आपका आसानी से निकल जाएगा। देखिए, बैरिंग को पहले हम इसका क्लीन कर लेते हैं और बैरिंग क्लीन करने के बाद देखिए यहाँ पर इसमें प्ले नज़र आ रही है। देखिए, इसे आप रोटेट करें तो प्ले होने के कारण ही आपका बैरिंग वर्क नहीं कर रहा, आवाज़ कर रहा है। तो बैरिंग का नंबर 608 नंबर बैरिंग है। सेम मॉडल का बैरिंग आपको मार्केट से लेकर आना है। बैरिंग में प्ले आने के कारण और यहाँ पर इसके दांते घिस जाने के कारण, देखिए दांते इसके घिस चुके हैं और अंदर की तरफ जो है उसके भी दांते घिस चुके हैं। तो सबसे पहले गियर निकालने के लिए पिन को हमने रख देना है किसी मजबूत जगह पर। नीचे देखिए ज़मीन पर हमने रखा है और पिन को इस तरह से हल्का सा ठोक कर आप इसे निकाल लीजिए। आपको प्रेशर लगाकर इसे कई बार ठोकना होगा। देखिए, अभी हमने पिन को नीचे रख कर गियर को बाहर निकाल लिया है। गियर बाहर आ चुका है। मार्केट से सेम मॉडल का गियर आपको लेकर आना है, अलग मॉडल का गियर ना उसका आपको ध्यान रखना है। देखिए, ये गियर, दोनों ही गियर एकदम साथ में आते हैं हमारे पास। न्यू गियर हम लगा देते हैं। देखिए, दोनों गियर हमारे आ चुके हैं। गियर लगाने के लिए देखिए मैकेनिज्म किस तरह से है। पहले यहाँ पर इस तरह से लगाना है, इसके ऊपर इस तरह से आप रख लीजिए और ऊपर पिन रख कर इसे ठोकिए। देखिए, पिन रखकर ऊपर से हमने ठोका है और ऊपर से यहाँ गियर को लगा देना है। देखिए, पिन को रखना है और इसे ठोकिए। देखिए, इस तरह से ठोककर आप घर पर ही गियर को चेंज कर सकते हैं। देखिए, किस तरह से हमने गियर को रखा है, मैकेनिज्म किस तरह से, केयरफुली वॉच कीजिए। और यहाँ पर इसने जाम नहीं होना चाहिए, एकदम फ्री है। और सबसे पहले अंदर का हमें बैरिंग बदल लेना है। देखिए, कवर लगा लिया है और 608 नंबर का हमारा बैरिंग है, जो कि सेम मॉडल का बैरिंग हम मार्केट से लेकर आए हैं। सेम मॉडल का बैरिंग ही आपको लगाना है। देखिए, 608 नंबर बैरिंग लगा दिया, इसके ऊपर गियर लगा दिया है और गियर लगाने के बाद ऊपर से एक जो बोल्ट होता है बोल्ट को लगा देना है।
देखिए हमारा आर्मेचर सेक्शन एकदम सही हो चुका है, क्लियर हो चुका है। यह एकदम फ्री होना चाहिए, जाम ना हो उसका ध्यान रखिए। देखिए आर्मेचर को अंदर मशीन में डाल दिया है और देखिए इसे हल्का सा दबा कर देखिए आपका गियर ने एकदम फ्री होना चाहिए, इसका आप ध्यान रखिए। अभी यहाँ पर देखिए इसके जो कवर है फ्रंट कवर, इस फ्रंट कवर को हमें लगा लेना है। देखिए कवर लग चुका है और जब आप लगा ले तो गियर को हाथ से घुमा कर देख लीजिए, गियर ने एकदम फ्री होना चाहिए, ज़रा भी जाम ना हो इसका ध्यान रखिए। गियर यदि जाम होगा तो उस कंडीशन में आपकी मोटर आवाज़ करेगी, मशीन आवाज़ करेगी और कुछ समय बाद आपकी मशीन जल भी सकती है, इसका आर्मेचर डैमेज हो सकता है। देखिए चारों ही बोल्ट को, चारों ही स्क्रू को हमें यहाँ पर लगा लेना है। देखिए चारों स्क्रू हमारे यहाँ पर लग चुके हैं। दोस्तों आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो, गियर किस तरह से बदला जाता है। ठीक है, स्क्रू हमारे लग चुके हैं, इसे अच्छे से टाइट करना, गियर को हाथ से घुमा कर देख लीजिए, गियर ने फ्री होना चाहिए। अब यहाँ पर अंदर की तरफ हमें ग्रीस लगा देना है। देखिए ग्रीस हमने इस तरह से अंदर भर देना है ताकि आपकी मशीन चलने पर एकदम फ्री रहे और गियर के ऊपर भी ग्रीस अच्छे से लगा देना है। देखिए इस तरह से, देखिए ग्रीस लग चुका है। अभी इसे हमें अच्छे से फिट कर देना है। फ्रेंड्स आई होप आपको यहाँ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। यदि आपकी भी ग्राइंडर मशीन आवाज़ कर रही है तो उसके पीछे क्या क्या रीजंस हो सकते हैं। सबसे पहला रीज़न है उसका गियर या तो डैमेज होगा, या तो अंदर वाला, या फिर उसके बाहर वाला, या फिर उसके बैरिंग की प्रॉब्लम होगी। देखिए हमने गियर भी चेंज कर दिया, बैरिंग भी चेंज कर दिया और जब आप इन 4 स्क्रू को टाइट करें तो अंदर से देखिए इसे रोटेट कर कर देखना है, एक भी स्क्रू कम या ज़्यादा टाइट होगा तो आपकी मशीन जाम हो सकती है। तो सभी स्क्रू को आपको बराबर टाइट करना है। अभी यहाँ पर कार्बन ब्रश होल्डर में कार्बन ब्रश लगा दिया है, एक कनेक्टर हमने लगा देना है और ऊपर से स्क्रू लगा लेना है इस तरह से। ठीक है, ये हमारा फिट हो चुका है। अभी दूसरी तरफ भी कार्बन ब्रश को लगा देना है। पहले होल्डर को ऊपर किया, कार्बन ब्रश को अंदर डाला, इसका कनेक्टर हमने लगा लेना है और इसे भी अच्छे से फिट कर देना है। देखिए ये फिट हो चुका है। फ्रेंड्स आई होप आपका यहाँ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, ग्राइंडर मशीन की फिटिंग किस तरह से की जाती है। अभी हम इसे देखिए सीरीज बल्ब के ज़रिए चेक कर लेते हैं। ऑन ऑफ करने पर बल्ब ने ऑन एंड ऑफ होना चाहिए। यदि बल्ब ऑन एंड ऑफ नहीं हो रहा है तो उस कंडीशन में आपका आर्मेचर डैमेज है 100%। अभी हम देखिए मशीन को रन कर कर देख लेते हैं। परफेक्टली हमारी मशीन रन कर रही है, ना ही ज़्यादा आवाज़ कर रही है और ये परफेक्टली रन करे। सो दोस्तों आई होप आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। यदि ग्राइंडर मशीन आवाज़ कर रही है तो आवाज़ करने के पीछे क्या क्या रीज़न से होता है, उसे किस तरह से रिपेयर किया जाता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। थैंक्स फ्रेंड्स।